हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक इन इन्वेस्टमेंट। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आपका एसी अगर नॉइज़ कर रहा है तो क्या क्या कारण हो सकता है। ये किसी भी कंपनी के एसी पे लागू होता है। तो आप फ्रेंड्स, अगर आप एसी परचेज़ कर रहे हैं तो डेसिबल का बहुत ही ध्यान रखा करिए। सबसे पहले 19 टू 50 डेसिबल के बिटवीन में एसी का इंडोर यूनिट जो है नॉइज़ करता है लगभग। तो आप कोशिश किया करिए कि 40 डेसिबल से कम के एसी को आप प्रिफ़र करिए। जितना कम डेसिबल होगा नॉइज़ करेगा, उतना कम आपके रूम में नॉइज़ होगा और आपका नींद जो है बिल्कुल चैन से होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक इन इन्वेस्टमेंट। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम इसी टॉपिक पे बात कर रहे हैं कि एसी जब भी आप परचेज़ करिए तो उसका डेसिबल ज़रूर देखिएगा कि कितने डेसिबल पे ये ऑपरेट करता है। इंडोर यूनिट कितने डेसिबल का साउंड प्रोड्यूस करता है जब आप उसको ऑन करते हैं। तो जितना कम डेसिबल होगा उतना कम साउंड प्रोड्यूस करेगा और आपके नींद में खलल नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, ये तो रहा जब आप परचेज़ करते हैं। अब एसी आपने इंस्टॉल करा लिया। इंस्टॉल कराते समय ये ध्यान देना चाहिए, जो इंडोर यूनिट है वो आपके हेड के ऊपर या हेड बिल्कुल पास में नहीं होना चाहिए। दूसरे वॉल में, सामने के वॉल में हो तो ज़्यादा बेटर है। और ये तो रहा फ्रेंड्स इंडोर यूनिट के नॉइज़ के लिए। अब अगर आपका आउटडोर यूनिट सेम वॉल पे है तब भी थोड़ा सा उसका वाइब्रेशन जो होगा उससे भी थोड़ा बहुत नॉइज़ प्रोड्यूस होता है। तो अगर पॉसिबल है तो आपका आउटडोर यूनिट थोड़ा सा और हट के आप लगाइए ताकि आपको वाइब्रेशन या नॉइज़ बिल्कुल भी फील ना हो। जी हाँ फ्रेंड्स, इसके लिए आपको आउटडोर यूनिट को भी थोड़ा सा आप दाएं बाएं, आगे पीछे, ऊपर नीचे कहीं पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये तो फ्रेंड्स रहा इंस्टॉलेशन का, अगर आपने एसी को इंस्टॉल करा लिया है। अब इंस्टॉल कराने के बाद भी फ्रेंड्स अगर एसी में नॉइज़ आता है या एसी आपका पुराना हो गया है तो वो किस कारण से होता है। यहाँ फ्रेंड्स एसी में ब्लोअर होता है, जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं। ब्लोअर कभी कभी उसमें डस्ट भर जाता है, तो एसी को आप रेगुलर आपको साफ़ करते रहना चाहिए, क्लीन करते रहना चाहिए। हर 2 महीने 3 महीने में हमने उसका भी वीडियो बनाया है कि कैसे आप खुद से सर्विस कर सकते हैं अगर आपके ब्लोअर में या आपके फ़िल्टर में गंदगी जम गया है। तो फ्रेंड्स उससे भी आपके एसी के साउंड पे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। तो ब्लोअर में एक तो डस्ट पार्टिकल जम गया है तो उससे भी नॉइज़ हो सकता है, या तो ब्लोअर का कोई पार्ट टूट गया है तो उससे भी आपके इंडोर यूनिट के एसी में नॉइज़ प्रोड्यूस हो सकता है। तो अगर इस तरह से बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है खड़ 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 करके, तो आप जो है ब्लोअर को ज़रूर चेक कराइए एसी के, जिससे कि आप बिल्कुल चैन की नींद सो पाएँ। तो फ्रेंड्स यही सब है एसी के नॉइज़ प्रोड्यूस करने के लिए। तो आप सबसे पहले तो जब एसी परचेज़ करिए तो डेसिबल का ज़रूर ध्यान रखिए कि कितने डेसिबल का ये नॉइज़ आपका इंडोर यूनिट देता है। दूसरा, आप एसी को रेगुलर जो है उसको आप क्लीन करते रहिए। और तीसरा, आपके एसी का इंडोर यूनिट आपके बिल्कुल हेड के पास नहीं होना चाहिए, और उसका जो आउटडोर यूनिट है हो सके तो उसका आउटडोर यूनिट को जो आप इंस्टॉल कराएंगे वो छत पे या कहीं थोड़ा दाएं बाएं आप उसको इंस्टॉल कराइए, ताकि उसके वाइब्रेशन का भी फील आपको बिल्कुल ना हो। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप एसी के नॉइज़ से छुटकारा पा सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप कौन सा एसी परचेज़ करने के लिए सोच रहे हैं और क्या आपको डेसिबल के बारे में पता था कि नहीं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ टेक एन इन्वेस्टमेंट चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, सी यू नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।